तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। मज़ीद वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे बेल के आइकन को दबा दी, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुबश्शिर फीज़ और आप देख रहे हैं दी मुगल सॉल्यूशन। तो दोस्तों आज मेरा टॉपिक है कि आप अपनी वॉइस के पीछे, यानी मोबाइल से रिकॉर्ड की गई वॉइस या कंप्यूटर पे या किसी भी आलात, जो रिकॉर्डिंग आलात से आप अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर कर उसमें इको किस तरह लगा सकते हैं। जिस तरह आपने देखा होगा कुछ बयानात या तकरीरों में वो उनके पीछे आवाज़ लगी होती है, हेलो बोलते हैं तो वो 3-4 दफ़ा टाइम वो आवाज़ सराउंडिंग करती है, हेलो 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 करके। तो दोस्तों वो आप किस तरह अपने पीसी के ज़रिए लगा सकते हैं। तो चलें दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले है आपने अपने सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है। ऑडेसिटी नाम है सॉफ्टवेयर का। ऑडेसिटी, दो सॉफ्टवेयर हैं, तो इन दो सॉफ्टवेयर की मदद से लगा सकते हैं। और भी साउंड से रिलेटेड आप सॉफ्टवेयर में लगा सकते हैं, लेकिन मेरे पास ये दो इस टाइम अवेलेबल हैं। इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं अपनी साउंड आपको सुनाता हूँ कि कौन सी साउंड मैंने रिकॉर्ड की अपने मोबाइल पर, और उसके बाद उसके पीछे इको लगाई मैंने। दोस्तों सबसे पहले ये मेरे पास एक वॉइस पड़ी है, इसको मैं ऑन करता हूँ। तो ये देखें दोस्तों, ये वॉइस है मेरे पास जो रिकॉर्ड की हुई है मैंने। तो दोस्तों इसको सबसे पहले मैं आपको इसके पीछे इक्वल लगाना सिखाऊंगा। तो दोस्तों चलें बताता हूँ मैं आपको। तो सबसे पहले दोस्तों आपने अपना ऑडासिटी सॉफ्टवेयर को ऑन करना है। सॉफ्टवेयर को ऑन करना है। ऑन होने के बाद आपके सामने ये आप ऑडासिटी का इंटरफेस आपको नज़र आ रहा है, सिंपल सा इंटरफेस है सब। तो आपने इसको मिनिमाइज़ करना है और सिंपल इस वॉइस को उठा के ड्रैग करके इसके अंदर पेस्ट कर देना है। तो ये देखें दोस्तों, ये वॉइस का पाथ नज़र आ गया आपके सामने। ट्रैक जितना बड़ा है ये सारा ट्रैक ऑडियो का है। तो ये देखें, मैं अभी आपको प्ले करके दिखाता हूँ यहाँ से। ये देखें दोस्तों, ये प्ले हो गया है। तो इसको मैं स्टॉप करता हूँ। सबसे पहले दोस्तों इसके बीच जो नॉइस है ना आगे पीछे की, वो इसके बीच से हम निकाल लेते हैं। तो सब सिंपल आपने दोस्तों इस ऑप्शन पे करना है क्लिक। जूम किया तो ये देखें जूमिंग होगी इसके अंदर। तो आपने इसमें दोस्तों सबसे पहला थोड़ा सा ट्रैक को ड्रैग कर लेना है और सबसे पहले इफेक्ट में जाना है। इफेक्ट टैब के अंदर जाके नॉइस रिडक्शन पे जाना है और सिंपल, और कुछ आपने छेड़ा छाड़ी नहीं करनी। बस गेट नॉइस प्रोफाइल पे क्लिक करना है। ये मैंने क्लिक किया और माउस कीबोर्ड के ऊपर कंट्रोल ए दबाना है। तो ये देखें सारा ट्रैक हमारा सेलेक्ट हो गया। फिर दोबारा इफेक्ट में जाना है और नॉइस रिडक्शन पे जाके ओके कर देना है। तो ये देखें दोस्तों, ये हमारा जो हमने पाथ या ट्रैक रिकॉर्ड किया थे थोड़ा क्लियर हो गया। इसकी बैकग्राउंड नॉइस जितनी भी है वो निकल गई। इससे रिलेटेड मैंने आपको पहले भी एक वीडियो बताई थी, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो उधर जाके आप अपनी बैकग्राउंड नॉइस जो ट्रैक के अंदर से किस तरह वो रिमूव करते हैं तो वो देख सकते हैं। तो चलें दोस्तों, अब अगला हम अपना इको किस तरह लगाएं इसके बीच में। तो दोस्तों सिंपल आपने सारा ट्रैक को कंट्रोल ए दबाना है कीबोर्ड से और सेलेक्ट कर लेना है। ट्रैक इफेक्ट्स में जाना है और इधर लिखा है इको। तो ये पूछ रहा है दोस्तों कि टाइम डिले सेकंड और डिसे फैक्टर्स। तो दोस्तों सिंपल आपने प्रीव्यू पे क्लिक करना है। देखें दोस्तों बैक साइड पे किस तरह इको लग गई इसको। तो टाइम डिले अगर करना है तो आपने 0.9 भी कर सकते हैं। तो देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों बैक में कितनी वो पीछे चलेगी। ज़्यादातर इस्तेमाल होता है जो ये ज़्यादातर इस्तेमाल जो होती है 0.3 या 0.5 होती है। इतना ज़्यादा इको नहीं रखना चाहिए, वो समझ ही नहीं आती। तो इको पे दोबारा गए हम तो मैंने 0.5 कर दी इधर से दोबारा एक। तो देखें दोस्तों ये हमारी इको लग गई वॉइस के पीछे। तो मैं यहाँ से डिले वगैरह भी कर सकते हैं। आप देखें 6 पे क्लिक करता हूँ तो ये देखें दोस्तों किस तरह बैक नॉइस इको में तब्दील होगी हमारी। तो इसको सिंपल आपने ओके क्लिक कर देना है और ये देखें हमारा ट्रैक थोड़ा सा जूम आउट वो हो गया, क्या कहते हैं, इसमें जब इको लगी है तो ये फैल गया थोड़ा सा। चलें दोस्तों दोबारा से करते हैं, प्ले करते हैं।
ये देखें दोस्तों कितनी ज़बरदस्त वॉइस होगी बगैर किसी आपके पास इकोसिस्टम के। ये देखें दोस्तों किस तरह हमारी वॉइस बगैर इकोसिस्टम के वॉइस कंप्यूटर में हमने किस तरह इको लगाया इसके पीछे। तो सिंपल आपने फाइल पे जाना है और एक्सपोर्ट पे क्लिक करके एक्सपोर्ट सेलेक्टेड ऑडियो पे क्लिक कर देना है और डेस्कटॉप पे सेव करवा देना है। ओके करेंगे तो ये दोस्तों ये हमारा ट्रैक आ गया। इसको मैं प्ले करके देखता हूँ। तो देखें दोस्तों किस तरह सिंपल सिंपल मेथड से दोस्तों हमारा वॉइस के ऊपर किसी भी मोबाइल या किसी भी आलात से आप रिकॉर्ड करके आवाज़ पीछे कंप्यूटर के ज़रिए आप इको लगा सकते हैं, वो भी ऑडेसिटी सॉफ्टवेयर के ज़रिए। तो दोस्तों जो हमारे पास अगला है वो है अगला सॉफ्टवेयर जो है वो है म्यूज़िक स्टूडियो। इसको चले हम ऑन कर लेते हैं। इसको मैंने डबल क्लिक किया और ये ऑन हो गया। इसका इंटरफेस इस तरह कुछ आता है दोस्तों। तो इसको चले मैं ऑन कर लेता हूँ और इसको मैक्सिमाइज़ कर देता हूँ। दोस्तों ये देखें ये इसका प्लेटफार्म है जहाँ पर अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर कोई भी वॉइस को आप रिकॉर्ड कर इसमें डाल के अपनी वॉइस में इक्वल लगा सकते। चलें दोस्तों इसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ, इसमें वॉइस को अपनी डालता हूँ। तो ये मेरी वॉइस है, इसको मैं उठा के मैंने इस सॉफ्टवेयर के अंदर ट्रैक करके पेस्ट कर दिया। तो ये मेरी वॉइस आ गई। तो चलें दोस्तों ज़रा सुन लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारी वॉइस है जो मैंने आपको सुनवाई। इसके बाद दोस्तों चलें इसमें इफ़ेक्ट डालते हैं। तो इफ़ेक्ट पे क्लिक करना है और इसके अंदर डिले टाइम पे क्लिक करना है आपने। डिले टाइम पे क्लिक करने का इको पे क्लिक कर देना है। इको पे क्लिक किया है दोस्तों, ये आपके सामने एक विंडो शो हो गई है। इसमें ऑब्जेक्ट इफेक्ट आ गया। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की प्रीसेट्स बताई गई हैं। नोट्स हैं, नॉर्मल डिले है, मेटेलिक डिले है, वन डिले है, मल्टी डिले है, रोबोटिक है। जो भी आपने डालना चाहते हो तो मैं नॉर्मल डिले डालता हूँ, ओके करता हूँ और प्ले करके देखता हूँ। तो देखें दोस्तों किस तरह इसमें नॉर्मल डिले डाल गई। इसके बाद दोस्तों थोड़ा सा अगर बढ़ाना चाहें तो इसको अप एंड डाउन कर सकते हैं इस तरह। इसके ज़रिए आप अप एंड डाउन कर सकते हैं। और इसमें दोस्तों मैं नॉर्मल डिले डाल के इसको क्रॉस कर देता हूँ और इसको अब चलें दोस्तों सेव करवा लेते हैं। सेव किस तरह होगा ये इसमें फ़ाइल में जाना है और आपने इसमें एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है और जिस भी आपने में एक्सपोर्ट करना है वो कर सकते हैं आप। तो मैं MP3 में करता हूँ और इसको डेस्कटॉप पे सेव करवा दिया। और दोस्तों अब मैं अपना ये सॉफ्टवेयर को बंद कर देता हूँ। तो डोंट सेव। तो ये दोस्तों मेरा डेस्कटॉप पे 2019 टू 24 तारीख की ये रिकॉर्डिंग है। इसको चले ऑन करता हूँ, सुनवाता हूँ आपको किस तरह ये रिकॉर्ड हुई है। दोस्तों ये देखें दोस्तों ये हमारी रिकॉर्डिंग थी जो रिकॉर्ड हुई हुई थी। तो इस तरह आप दोस्तों इजीली अपने वॉइस को इस सॉफ्टवेयर की मदद, दो सॉफ्टवेयर की मदद से आप इको लगा सकते हैं। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। मज़ीद वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे बेल के आइकन को दबा दी जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अस्सलाम वालेकुम।